पल्स टॉफियाँ तो आप लोगों ने बहुत खाई होंगी। बस एक दिन यूं ही दिमाग में आया, अगर इसको मैं नींबू पानी के साथ बनाऊं तो कैसा रहेगा। बस मैंने कहा थोड़ी सी खुराफात की जाए। मैंने फटाफट पुदीना, नींबू, भुना जीरा, काला नमक और 1 गिलास के हिसाब से 2 पल्स टॉफियाँ अच्छी तरह पहले मिक्सी में ग्राइंड किया, फिर छाल के उसको और अच्छी बर्फ और ठंडा पानी डाल के जैसे उसे तैयार किया। ये तो खट्टी मीठी ऐसी टेस्टी शिकंजी बनी। मेरी तो बिल्कुल रेडीमेड शिकंजी तैयार हो गई थी। मुझे बहुत टेस्टी लगी। एक बार आप लोग भी करिए, 100% आपको बहुत अच्छी लगेगी।